Hello everyone, dear students, today I will teach you the sixth chapter of Flamingo, Poets and Pancakes. Yes students, what are pancakes? What do you think about them? No, this is not the name of a dish actually. Pancake is the brand name of a makeup material actually, students. Okay, and you know about poets, so let's start this chapter. Ashoka Mitra is the writer of this chapter. He was born in 1931 and he is a Tamil writer, and in this chapter we will read about his experience at Gemini Studios, where he worked. Gemini Studio was a studio which made Tamil films. Okay, so the writer recounts his experience, his years at Gemini Studios in his book My Years with Boss. Boss is S.S. Vasan here. Okay, the founder of Gemini Studio, which talks of the influence of movies on every aspect of life in India. Means this book talks of the influence of movies on every aspect of life in India. And this book deals with the influence of movies on different aspects of life. The Gemini Studios, located in Chennai, was set up in 1940. Dear students, Gemini Studio was established in 1940 and it was located in Chennai. It was one of the most influential film producing organizations of India in the early days of Indian filmmaking. So, it was one of the most influential film producing organizations. One of the leading film producing organizations actually in the days of Indian filmmaking. Its founder was S.S. Vasan. Okay, its founder was S.S. Vasan, and the duty of Ashoka Mitran in Gemini Studio was to cut out newspaper clippings on a wide variety of subjects and store them in files. Students, see what was the task of Ashoka Mitran there. He cut newspaper clippings and arranged them in a file so that they may be used in future. Okay. So, many of these had to be written out by hand. Although he performed an insignificant function, he was the most well-informed of all the members of the Gemini family. However, his work was insignificant, means unimportant. He was the most well-informed of all the members of the Gemini family. However, he was much knowledgeable or the most well-informed person. Well-informed member of the Gemini Studio. The following is an excerpt from his book My Years with Boss. Okay, so this chapter is a fragment of this book. Okay, yes students, I show you something. This is Gemini Studio. Okay, which is in Chennai. And this is pancake. ऐसा नहीं है कि डिश का ही नाम है. तो ये पैनकेक एक ब्रांड नेम है मेकअप मटेरियल का. ठीक है. और ही इज एस एस वासन. एंड सी ही इज अशोका मित्र. एंड ही इज
not alive now, students. So come to the chapter. Okay, we will read about Ashoka Mitran's experiences at Yamini Studio in this chapter, about the poets and writers there. Okay, Pancake was the brand name of the makeup material that Yamini Studios bought in truckloads. See, student, the writer tells that Pancake was the brand name of the makeup material. It was actually a makeup material, brand name of the makeup material that Yamini Studios bought in truckloads. And Yamini Studios purchased Pancake in truckloads in great quantity. Okay, Yamini Studios purchased Pancakes in plenty. Greta Garbo must have used it. Miss Gohar must have used it. बेटा ग्रेटा गार्बो कौन है? ये एक स्वीडिश एक्ट्रेस है. ओके, एंड शी रिसीव्ड एन ऑनररी ऑस्कर फॉर एन अनफॉरगेटेबल स्क्रीन परफॉर्मेंसेस. तो हमें बस इतना याद रखना है कि एक स्वीडिश एक्ट्रेस है, एंड एक्चुअली द गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स नेम्ड हर द मोस्ट ब्यूटीफुल वुमेन हु एवर लिव्ड. गिनीज बुक में नाम है इसका, सबसे ज्यादा सुंदर जो है एक्ट्रेस के रूप में. ठीक है, वुमन के रूप में, सॉरी एक्ट्रेस के रूप में नहीं, वुमन के रूप में. एंड शी वॉज ऑल्सो वॉटेड बेस्ट साइलेंट एक्ट्रेस ऑफ द कंट्री. ओके, सो ग्रेटा गार्बो इज स्वीडिश एक्ट्रेस. तो देखिए, ग्रेटा गार्बो मस्ट हैव यूज्ड इट. द राइटर सेज दैट ग्रेटा गार्बो मस्ट हैव यूज्ड पैनकेक. मिस गोहर मस्ट हैव यूज्ड इट. मिस गोहर ऑल्सो मस्ट हैव यूज्ड इट. ये भी एक्ट्रेस का ही नाम है, वैजंती माला मस्ट ऑल्सो हैव यूज्ड इट, है ना, इन्होंने भी यूज किया होगा इसको. बट रति अग्निहोत्री मे नॉट हैव इवन हार्ड ऑफ इट. बट जो राइटर है वो ये बोलता है कि रति अग्निहोत्री मे नॉट हैव हार्ड अबाउट दिस ब्रांड नेम ऑफ मेकअप मटीरियल. ओके, क्यों नहीं सुना होगा उसने, सोचो जरा. यस, मे बी जो है ये पैनकेक उस टाइम में चेंज हो गया हो, या मतलब इतना ज्यादा यूज ना होता हो. ठीक है, ऐसा कुछ है. और द मेकअप डिपार्टमेंट ऑफ द Yamini स्टूडियोज वॉज इन द अपस्टेयर्स ऑफ अ बिल्डिंग that was believed to have been Robert Clive's stables. Yes, students, the makeup department of the Yamini Studios was in the upstairs of a building that was believed to have been Robert Clive's stables. Students, ye jo makeup department tha Yamini Studio ka, वॉज इन द अपस्टेयर्स ऑफ अ बिल्डिंग. ये बिल्डिंग के ऊपरी हिस्से में था, मतलब अपस्टेयर्स ऊपर. दैट वॉज बिलीव टू हैव बीन रॉबर्ट क्लाइव स्टेबल्स. और इसको रॉबर्ट क्लाइव का स्टेबल्स जो है माना जाता था, यानी कि पहले ये कभी रॉबर्ट क्लाइव का स्टेबल होता था. जहां पर ये Yamini स्टूडियो बना हुआ है अब, यहां पर कभी रॉबर्ट क्लाइव का स्टेबल्स होता था. स्टेबल्स क्या होता है? वेयर हॉर्सेज लिव, हॉर्सेज आर कैप्ट, जहां पर हॉर्सेज को रखा जाता है, अस्तबल जिसको बोलते हैं. एंड रॉबर्ट क्लाइव, हु इज रॉबर्ट क्लाइव? रॉबर्ट क्लाइव इज अ ब्रिटिश सोल्जर. ये एक ब्रिटिश सोल्जर का नाम है. ठीक है, फेमस है ये. तो अर्लियर दिस बिल्डिंग यूज्ड टू बी द स्टेबल ऑफ रॉबर्ट क्लाइव. ओके, एंड द मेकअप डिपार्टमेंट
was upstairs in Gemini studio. A dozen other buildings in the city are said to have been his residence. और डजन बिल्डिंग्स हैं जो मतलब शहर में, कौन सा शहर की बात हो रही है, चेन्नई शहर की बात हो रही है, आर सेड टू हैव बीन हिज रेजिडेंस, उसी का रेजिडेंस मानी जाती है, कही जाती है कि भाई उसके बहुत सारे जो मतलब रेजिडेंस उसी की बिल्डिंग है, मतलब उसी के निवास है. ठीक है, डजन अदर बिल्डिंग्स मतलब ऐसी डजन बिल्डिंग्स हैं इन द सिटी आर सेड टू हैव बीन हिज रेजिडेंस, जिनको उसका रेजिडेंस कहा जाता है. कैसा, किसका रेजिडेंस कहा जाता है, रॉबर्ट क्लाइव का. मतलब जेमिनी स्टूडियो जैसी तो दर्जनों बिल्डिंग्स हैं जिनको रॉबर्ट क्लाइव का क्या माना जाता है, रेजिडेंस माना जाता है. फॉर हिज ब्रीफ लाइफ एंड इवन ब्रीफर स्टे इन मद्रास, रॉबर्ट क्लाइव सीम्स टू हैव डन अ लॉट ऑफ मूवी. डियर स्टूडेंट्स, क्या बता रहे हैं कि उसका जो ब्रीफ, फॉर हिज ब्रीफ लाइफ, उसका जो ब्रीफ लाइफ है, थोड़ी छोटी सी जिंदगी, एंड इवन ब्रीफर स्टे इन मद्रास, और मद्रास में उसका थोड़ा सा स्टे, थोड़े से टाइम का स्टे में भी, मतलब रॉबर्ट क्लाइव सीम्स टू हैव डन ए लॉट ऑफ मूवी. छोटी सी जिंदगी में और मद्रास में थोड़े से टाइम रहने के बाद, मतलब थोड़े से टाइम रहने के बाद उसने जो है बहुत ज़्यादा मूविंग किया है, बहुत ज़्यादा वो इधर उधर घुमा फिरा है. मतलब रॉबर्ट क्लाइव स्टे ऑन अर्थ वॉज ब्रीफ, इवन हिज स्टे इन मद्रास वॉज ऑल्सो ब्रीफर. इवन देन ही वॉन्डर्ड हियर एंड देयर, ही डिड ए लॉट ऑफ मूविंग. ओके, बिसाइड्स फाइटिंग सम impossible battles in remote corners of India and marrying a maiden in St. Mary's Church in Fort St. George in Madras. So besides fighting, उसने fighting के अलावा, besides होता है कि अतिरिक्त, एक होता है student beside होता है जो है पास में, जैसे he is sitting beside his mother. और ये besides, besides means in addition to, के अतिरिक्त. तो fighting के अतिरिक्त जो है, some impossible battles in remote corners of India and marrying a maiden in St. Mary's Church in Fort St. George in Madras. तो उसने काफ़ी moving भी किया, fighting भी की हैं, मतलब कि fighting करने के अलावा उसने काफ़ी moving भी किया, वो इधर उधर कहीं घूमा फिरा भी है काफ़ी, तो fighting भी की है उसने. ठीक है, और कुछ इम्पॉसिबल बैटल्स भी उसने लड़ी हैं रिमोट कॉर्नर्स ऑफ इंडिया, इंडिया के रिमोट कॉर्नर्स में जो जाकर के उसने कुछ असंभव लड़ाइयाँ भी उसने लड़ी हैं, काफ़ी डेंजरस बैटल्स उसने लड़ी हैं. एंड मैरिंग अ मेडन, और एक मेडन से उसने शादी की थी सेंट मैरी चर्च में इन फोर्ट सेंट जॉर्ज इन मद्रास. ठीक है, मतलब सेंट जॉर्ज मद्रास में जो एक सेंट मैरी चर्च है, वहाँ चर्च में उसने शादी करी, है ना, शादी की, फाइटिंग भी की उसने. इनके अलावा उसने काफ़ी मूविंग किया, इधर उधर काफ़ी घुमा फिरा. ठीक है, आई होप इट इज़ क्लियर टू ऑल. द मेकअप रूम हैड द लुक ऑफ अ हेयर कटिंग सलून विद लाइट्स एट ऑल एंगल्स अराउंड हाफ अ डजन लार्ज मिरर्स. चलो भाई, अब पढ़ लेते हैं मेकअप रूम के बारे में जो जेमिनी स्टूडियो में, है ना, किस तरह का था, क्या वहाँ की मतलब अपीरेंस थी, तो ये सब देखते हैं. द मेकअप रूम हैड द लुक ऑफ अ हेयर कटिंग सलून. द मेकअप रूम इन जेमिनी स्टूडियो लुक्ड लाइक अ हेयर कटिंग सलून विद मैनी लाइट्स एट ऑल एंगल्स एंड देर वर ऑल्सो हाफ अ डजन लार्ज मिरर्स, बिग मिरर्स. ओके, मीन्स मेकअप रूम लुक लाइक अ सलून, लाइक अ हेयर कटिंग सलून, एंड देर वर डिफरेंट लाइट्स एट ऑल एंगल्स. ऑल्सो देयर
were there were many mirrors, you know, half a dozen large mirrors were also there. They were all incandescent lights. इनकैंडेसेंट क्या होता है? वेरी ब्राइट, बहुत ही ब्राइट लाइट्स जो आंखों में चुभती हैं, जैसे पिंच करती हैं. देर वर मैनी इनकैंडेसेंट लाइट्स, वेरी ब्राइट लाइट्स. सो यू कैन इमेजिन द फायरी मिजरी ऑफ दोज सब्जेक्टेड टू मेकअप. सो यू कैन इमेजिन the misery due to these lights to actors and actresses. You can imagine, students, ki how much pain the actors and actresses felt due to these lights. Okay, fiery misery. So you can be asked, students, means what is fiery misery and what was the cause of the fiery misery. Okay, so fiery, fire se bana hai, fiery misery of those subjected to makeup. You can imagine how much agony was caused to actors and actresses due to these lights or due to makeup, because whosoever was subjected to makeup had to sit in the makeup room where there were many mirrors and you know incandescent lights, very bright lights. The makeup department was first headed by a Bengali who became too big for a studio and left. Initially, the makeup department was headed by a Bengali. Headed means initially the head of the makeup department was a Bengali. Starting में जो था इसका मतलब head जो था बंगाली था, ना, who became too big for a studio and left. And then he made progress and means he changed his work, his occupation, and left the studio. Okay, he became so big that he could not work in the studio now, and he left it. He was succeeded by a Maharashtrian who was assisted by a Dharwad Kannadiga in Andhra. Dear students, you will be asked here, who headed makeup department of Gemini Studios. So remember, initially it was headed by a Bengali, है ना? Then he was succeeded by. फिर बंगाली के बाद जो है कौन बना वहां का head? एक महाराष्ट्रियन बना, ठीक है? Then a महाराष्ट्रियन succeeded, मतलब सक्सेडिड का मतलब उत्तराधिकारी बनना एक तरह से. तो उसने सक्सीड किया, यानी कि इसका हेड जो बना वो एक महाराष्ट्रियन बना. हु वॉज असिस्टेड बाई अ धारवाड़ कन्नडिगा एन आंध्र. एंड महाराष्ट्रियन वॉज हेल्प्ड बाय, असिस्टेड मीन्स हेल्प, महाराष्ट्रियन वॉज हेल्प्ड बाय अ धारवाड़. एक धारवाड़ का आदमी था, वो बिलोंग टू धारवाड़ और कन्नडिगा, जो यानी धारवाड़ एक जो है कर्नाटक में एक जगह है, एक सिटी है ना, और कन्नड़ बोलने वाले हैं जैसे, मतलब हाँ, तो ऐसे धारवाड़ कन्नडिगा एन आंध्रा, ठीक है? महाराष्ट्रियन को हेल्प किया जाता था इस धारवाड़ कन्नडिगा, एक मतलब इससे बिलोंग करता था इस जगह से एक्चुअली वो. अब मद्रास इंडियन क्रिश्चियन, एंड देन इट वॉज हेडेड बाय अ मद्रास इंडियन क्रिश्चियन एंड एंग्लो बर्मीज, और फिर एक एंग्लो बर्मीज के द्वारा, जैसे एंग्लो बर्मीज क्या होते हैं, मतलब जैसे एक्चुअली इंग्लिश रूल्ड ओवर
द इंग्लिश रूल्ड ओवर बर्मा ऑल्सो, और वहाँ पर रूल किया था. तो वहाँ पर बर्मा में कुछ लोग थे जो मतलब कॉमन कल्चर को फॉलो करते थे, अपनी भी और जो है उसके द ब्रिटिश कल्चर को भी मतलब वो फॉलो करते थे. तो बर्मा के लोग जो अपनी कल्चर को फॉलो भी कर रहे थे और जो यूरोपियन कल्चर को भी सॉरी ब्रिटिश कल्चर को भी जो फॉलो कर रहे थे, तो ऐसे लोग जो है एंग्लो बर्मीज के. तो फिर एक एंग्लो बर्मीज के द्वारा उसको हेडेड किया गया एंड द यूजुअल लोकल तमिल्स एंड आफ्टरवर्ड्स इट वाज हेडेड बाय सम लोकल तमिल पीपल. तो यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा इसकी मतलब हु हेडेड मेकअप डिपार्टमेंट, है ना. तो इनिशियली इट वॉज हेडेड बाय ए बंगाली, then he was succeeded by a Maharashtrian who was helped by a Dharwad Kannadiga and a Madras Indian Christian, then an Anglo Burmese and some local people of Tamil, means Tamil Nadu ke kuch local logon ne bhi iske upar iska matlab head bane matlab. All this shows that there was a great deal of national integration. Dear students, see properly, this is very important. Yes, क्या कह रहे हैं, बहुत important बात है यहाँ पर. He all this shows that there was a great deal of national integration. Integration means unity. So all this shows means people of different culture and different you know background worked here in Germany. Studio, people of different religion worked here. So it was a great example of national integration. Integration means unity, national unity. Rashtriya Akhandata ka ek achha example tha. Long before AIR and Doordarshan began broadcasting programs on national integration. Ye AIR kya hai? All India rank nahi hai, All Indian Radio. है ना, ऑल इंडिया रेडियो, ऑल इंडिया रेडियो एंड दूरदर्शन बिगेन ब्रॉडकास्टिंग प्रोग्राम्स ऑन नेशनल इंटीग्रेशन. सो जर्मनी स्टूडियो बिकेम द फर्स्ट एग्जाम बिकेम अमंग वन ऑफ द फॉर्मल एग्जाम्पल्स विच शोड the example of national unity long before All India Radio and Doordarshan showed programs on national unity. कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर different जगह के different religion के लोग जो है काम करते थे, है ना. तो एक तरह से जर्मनी स्टूडियो एक एग्जांपल बन गया था नेशनल इंटीग्रेशन का, और ऑल इंडिया रेडियो ने और दूरदर्शन ने तो बहुत बाद में नेशनल इंटीग्रेशन के ऊपर प्रोग्राम्स दिखाना शुरू किया था. तो इससे तो काफ़ी पहले जो है जर्मनी स्टूडियो बिकेम एन एग्जांपल ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन. ओके, सो लेट्स प्रोसीड. This gang of nationally integrated makeup men could have any could turn any decent looking person into a hideous crimson hued monster with the help of truckloads of pancake and a number of other locally made potions and lotions. तो क्या होता था भाई, चलो देखते हैं. दिस गैंग ऑफ नेशनल इंटीग्रेटेड, ये जो गैंग था नेशनल इंटीग्रेटेड का मतलब जो डिफरेंट नेशन के एक तरह से जो है ना लोग थे यहाँ पर, अलग अलग धर्म के अलग अलग राष्ट्रों के जो लोग थे, मेकअप मैन कुड टर्न एनी डिसेंट लुकिंग पर्सन, ये किसी भी डिसेंट लुकिंग पर्सन को बना सकते थे. डिसेंट मीन्स गुड लुकिंग पर्सन, है ना. एक गुड लुकिंग पर्सन को क्या बना सकते थे, हिडियस क्रिम्सन. हिडियस मीन्स अगली, क्रिम्सन मीन्स ब्राइट रेड कलर, ह्यूड वैसे छवि वाला ही होता है कलर वाला, क्रिम्सन ह्यूड मॉन्स्टर राक्षस,
विद द हेल्प ऑफ ट्रक लोड्स ऑफ पैनकेक, मतलब बहुत सारी बहुत ज़्यादा मात्रा में, ट्रक लोड्स का मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा में उस पैनकेक्स के साथ। मतलब ये जो नेशनल इंटीग्रेटेड लोगों का जो ग्रुप था, गैंग था, ये एक अच्छे खासे आदमी को, गुड लुकिंग पर्सन को और अगली बना सकते थे, बहुत ही भद्दा, ठीक है, भद्दा और एक राक्षस में बदल सकते थे बहुत सारा पैनकेक यूज करके, ठीक है। सो द पीपल ऑफ डिफरेंट नेशन हैड द एबिलिटी टू मेक अ गुड लुकिंग पर्सन एन अगली वन, एन अगली वन, एन अगली पर्सन और मॉन्स्टर यूजिंग प्लंटी ऑफ पैनकेक, यूजिंग प्लंटी ऑफ पैनकेक एंड अ नंबर ऑफ अदर लोकली मेड पोशंस एंड लोशंस, और पोशंस, व्हाट इज पोशन, लिक्विड मिक्सचर, और बहुत ज़्यादा जो है लिक्विड मिक्सचर का यूज़ करके, लोशन वगैरह का यूज़ करके, ठीक है, और नंबर ऑफ अदर लोकली मेड पोशंस, जो भी कोई लोकल पोशंस या लोशंस होता था, जैसे लिक्विड मिक्सचर्स होते थे और भी कुछ मेकअप का सामान लोकल, है ना, वो ब्रांड था पैनकेक, और ये कुछ और लोकल जो चीज़ें होती थी मेकअप मटेरियल, उसकी मेकअप की सामान की लोकल चीज़ें, उनका यूज़ करके और बहुत ही भद्दा जो है बना देने की क्वालिटी इन लोगों में थी, कैरेक्टर्स को, एक्टर्स और एक्ट्रेसेस को, मतलब। दोज वर द डेज ऑफ मेनली इंडोर शूटिंग एंड इन दोज डेज इंडोर शूटिंग वॉज डन मेनली, इंडोर शूटिंग की जाती थी मतलब, ठीक है। आजकल तो भाई कभी स्विट्जरलैंड पहुंच गए, कभी पेरिस पहुंच गए, कभी कहीं पहुंच गए, है ना, सारी टीम वहां पहुंच जाती है, पर उन दिनों ज्यादातर जो है, ज्यादातर कौन सी शूटिंग होती थी, इंडोर शूटिंग होती थी, ठीक है। आई सपोज द सेट्स, सॉरी, एंड ओनली 5% ऑफ द फिल्म वो शॉट आउटडोर्स, इन दोज डेज ओनली 5% पार्ट ऑफ द फिल्म वो शॉट आउटडोर्स, केवल 5% हिस्सा होता था जो मतलब आउटडोर्स शूट किया जाता था, अदरवाइज इंडोर्स शूटिंग होती थी, सब सेट वेट तैयार अंदर ही इंडोर्स किया जाता था। आई सपोज द सेट्स एंड स्टूडियो लाइट्स नीडेड द गर्ल्स एंड बॉयज टू बी मेड टू लुक अगली इन ऑर्डर टू लुक प्रेजेंटेबल इन द मूवी। आई सपोज द सेट्स एंड स्टूडियो, कह रहे सेट्स और स्टूडियो की जो लाइट्स थी उनको जरूरत थी कि लड़के और लड़कियों को मतलब कैसा बना दिया जाए, अगली बना दिया जाए, भद्दे, है ना। वैसे तो भाई एक्टर्स और एक्ट्रेसेस को सुंदर बनाया जाता है ताकि वो सुंदर दिखें, लोग मतलब खुशी से देखें उनको, है ना। और लेकिन क्या कह रहे हैं कि ये जो लाइट्स होती थी और जो सेट्स होता था, मूवी का सेट्स और स्टूडियो की लाइट्स वगैरह, उसकी क्या रिक्वायरमेंट थी, उसकी रिक्वायरमेंट थी कि जो गर्ल्स एंड बॉयज हैं वो अगली दिखेगा, इन ऑर्डर टू लुक प्रेजेंटेबल इन द मूवी, ताकि वो मूवी में प्रेजेंटेबल हो सके, मूवी में प्रेजेंट करने के लायक बना सके। मतलब कि मूवी में प्रेजेंट करने के लिए काफ़ी मेकअप करना पड़ता है स्टूडेंट्स, है ना। तो इसी तरीके से इट वॉज रिक्वायर्ड दैट द बॉयज एंड गर्ल्स मीन्स द एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस वर मेड अगली सो दैट दे मे बी प्रेजेंटेड इन द मूवीज, सो दैट दे मे लुक ब्यूटिफुल एंड हैंडसम रिस्पेक्टिवली इन द मूवीज। अ स्ट्रिक्ट हायरार्की वॉज मेंटेन्ड, और एक स्ट्रिक्ट हायरार्की जो है वो मेंटेन की जाती थी, स्ट्रिक्ट हायरार्की, स्ट्रिक्ट मीन्स क्वाइट मतलब स्ट्रिक्ट हो जाओ, रिजिड, या कि सिस्टम ऑफ रैंकिंग, मतलब एक पर्टिकुलर क्रम होता है, एक सीरीज होती है, हायरार्की वॉज मेंटेन्ड इन द मेकअप डिपार्टमेंट एंड ए रिजिड हायरार्की वॉज मेंटेन्ड इन द मेकअप डिपार्टमेंट। मेकअप डिपार्टमेंट में एक
स्ट्रिक्ट हायरार्की मींस काम करने के लिए मेंबर्स की एक रैंकिंग होती थी, ठीक है, सिस्टम ऑफ मेंबर रैंकिंग, मेंबर्स जो काम कर रहे होते हैं कहीं पर तो उनकी रैंकिंग होती है, ये होता हायरार्की। तो अ रिजिड हायरार्की वाज मेंटेन्ड इन द मेकअप डिपार्टमेंट, द चीफ मेकअप मैन मेड द चीफ एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस अगली। तो भाई देखते हैं कौन किसका मेकअप करता था, चीफ मेकअप मैन, जो चीफ मेकअप मैन होता था ना वो चीफ एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस को अगली बनाता था, है ना, उनको भद्दा बनाता था, गंदा बनाता था उनको, गंदा कैसे, बहुत सारा मेकअप करके। द चीफ मेकअप मैन डिड द मेकअप ऑफ चीफ एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस, कौन करता था, चीफ मेकअप, ये पूछा जाएगा आपसे, है ना, सो कीप इट इन माइंड। हिज सीनियर असिस्टेंट द सेकेंड हीरो एंड हीरोइन एंड द हिज सीनियर असिस्टेंट, मतलब द चीफ मेकअप मैन हैड असिस्टेंट्स, तो हिज सीनियर असिस्टेंट डिड द मेकअप ऑफ हीरो एंड हीरोइन, सेकेंड हीरो एंड हीरोइन मीन्स को एक्टर्स एंड को एक्ट्रेसेस, हीरो के साथ में उसके दोस्त या कोई दूसरा जो होता है, मतलब सब हीरो है ना, और सब हीरोइन ऐसे, ठीक है, तो वो उनका मेकअप करता था सीनियर असिस्टेंट, द जूनियर असिस्टेंट द मेन कॉमेडियन एंड द जूनियर असिस्टेंट ऑफ द चीफ मेकअप मैन डिड द मेकअप ऑफ कॉमेडियन, मेन कॉमेडियन एंड सो फोर्थ, एंड इन दिस वे अ पर्टिकुलर सिस्टम वॉज फॉलोड, पर्टिकुलर सिस्टम वॉज फॉलोड इन द मेकअप डिपार्टमेंट, ओके। द प्लेयर्स हु प्लेड द क्राउड वर द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द ऑफिस बॉय एंड द प्लेयर्स हु प्लेड द रोल्स एज द क्राउड वर प्रिपेयर्ड बाय द ऑफिस बॉय, मीन्स देर वॉज एन ऑफिस बॉय एंड ही डिड द मेकअप ऑफ द प्लेयर्स हु प्लेड द रोल ऑफ अ क्राउड, जैसे पीछे मूवी में जो एक्टर होते हैं, एक्ट्रेसेस होती हैं और को एक्टर्स है और को एक्ट्रेसेस होती हैं और उनके पीछे काफ़ी भीड़ होती है और मतलब जो लेस इंपॉर्टेंट रोल होता है या इस तरीके से, तो उनका जो मेकअप किया जाता था ऑफिस बॉय के द्वारा किया जाता था। इवन द मेकअप डिपार्टमेंट ऑफ द जेमिनी स्टूडियो हैड एन ऑफिस बॉय, तो देर वॉज एन ऑफिस बॉय इन द जेमिनी स्टूडियो ऑन द डेज वेन देर वॉज अ क्राउड शूटिंग, यू कुड सी हिम मिक्सिंग हिज पेंट इन ए जॉइंट वेसल, और जब क्राउड शूटिंग का, जब भी क्राउड शूटिंग होती थी, मतलब क्राउड का सीन होता था मूवी में, उसकी शूटिंग करनी होती थी, तो क्या होता था, ऑफिस बॉय का रोल देखा जा सकता था, और वो क्या करता, द ऑफिस बॉय मिक्स्ड हिज पेंट इन अ बिग वेसल, जायंट मीन्स बिग, इन अ बिग वेसल ही मिक्स्ड हिज पेंट एंड देन ये आपका कल करेंगे आप, ठीक है।